समझ तो जाए रुकबा बिन आमिर रील अनु बयान करते हैं रसूल करीम सरमाया फी सही सदी फकल दुनिया आप तस्वर कीजिए मेरे मोहतरम भाइयों आज घर हमारा अपना दुकान हमारी अपनी रहाइश हमारी अपनी अल्लाह ने बेटों की सूरत में औलाद भी दी बेटियों की सूरत में भी औलाद दी लेकिन इंसान फिर भी गिले और शिकवे करता नज़र आता है मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि सल्ला वसल्लम ने दुनिया का ख़जाना किस बात को करार दिया है फरमाया तीन बातें जिस शख्स को अता कर दी गई तीन चीज़ें अता कर दी गई फ़कन दुनिया वो समझे अल्लाह ने सारी दुनिया समेट के उसके कदमों में नचावर कर दी है वो तीन बातें कौन सी हैं फरमाया मनवामिन कम आमीन अनफी सर भी ही। जो शख्स सुबह उठता है आमीन फी सिर भी ही। अपने घर के माहौल में अपने ख़ानदान के माहौल में अमन और सुकून महसूस करता है और अम और सुकून की कैफियत है उसके लिए कोई परेशानी नहीं है कोई दुख नहीं है कोई ऐसी बात नहीं है जो आपको टेंशन और डिप्रेशन में मुब्तला करने वाली हो दूसरे नंबर पर मुआफन फी जसद ही उसका जिसम सही सलामत है उसके जिसम का कोई उजु शल नहीं हुआ जिसम के आज़ाद सही मानों में काम करते हैं तीसरी बात इंदु कोतु योम ही उसके पास एक दिन का राशन मौजूद है फक अन्नमा हिजत लह दुनिया उस शख्स के लिए अल्लाह ने सारी दुनिया समेट के उसको दे दी उसको और क्या चाहिए आज تصور कीजिए मेरे भाइयों कि आज का मुसलमान आज का हमारा फैसलाबाद का शहरी हो लाहौर का हो पूरे मुल्क में कहीं भी रहने वाला हो घर में एक महीना का दो क्या कई महीनों का राशन भी मौजूद उसको ख़रीदने के वसायल भी मौजूद घर में एक गाड़ी नहीं दो नहीं तीन तीन गाड़ियाँ मौजूद लेकिन रब से फिर भी शिकवे करता नज़र आता है कारोबार नहीं है हालात नहीं है, ना मुसायद हालात हैं मंदे पड़े हुए हैं मेरे मालिक का शुक्र अदा कीजिए इस हदीस के मुताबिक आपके पास तो एक दिन का राशन भी मौजूद हो तो समझ लीजिए अल्लाह ने आपको दुनिया आपके कदमों में नशावर कर दी है